जैसे कि आप जानते हो, हमने बोला था कि दूसरे डॉक्टर के भी बच्चे को लेके जाएंगे। वो डॉक्टर उन्हीं के दिखाया है। अब ये दूसरे डॉक्टर साहब के आए हैं, मांगेराम जी के, तो अब इसको लेके आए। इसको खांसी बहुत ज़्यादा थी, तो मलगम वगैरह तो सीने पे नहीं है, कुछ कफ वगैरह तो नहीं जमा हुआ है। अब लेके आए हैं इसको, बुखार 104, तो उसका भी ट्रीटमेंट करा के बस अब निकलेंगे यहाँ से। तो प्लीज़ दुआ करना हमारे बच्चों के लिए, बच्चे ठीक हों, जल्दी जल्दी अपनी लोकेशन पे पहुँचे। थैंक यू सो मच।